दोस्तों, जब यह लड़का तसले में बारू भर रहा होता है तभी बारू में से तो सोने की ईंट निकलती है। फिर यह लड़का कहता है ये तो सोने की ईंट है। फिर यह लड़का सोने की ईंट को लेकर इस सुनार के पास आ जाता है और कहता है मुझे बहुत कीमती चीज मिला है। फिर यह लड़का सुनार को सोने की ईंट दिखाता है तो ये सुनार कहता है ये तो असली सोने की ईंट है, इसके मैं तुम्हें 50 करोड़ रुपए दूंगा। फिर ये सुनार पैसे लाता है और कहता है ये लो 30 करोड़ रुपए आधे और कभी ले जाना। फिर ये लड़का पैसे लेकर चला जाता है। फिर ये लड़का कुछ दिनों बाद बहुत अमीर बन जाता है तो इसके घर पर एक लड़का आता है और कहता है अगर तुम हमारी कंपनी